आज हम बात करने वाले हैं आरआरसी ग्रुप डी एग्ज़ाम को लेकर। कन्फर्म क्या डेट निकला है, कब तक आप लोग का एग्ज़ाम होगा, ठीक है। फिजिकल टेस्ट, स्किल टेस्ट, डॉक्यूमेंट टेस्ट कब तक आप लोग को होगा, ठीक है। वीडियो को अंत तक बनाना हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो नीचे स्टिकर तो आप लोग को दिखाता हूँ, ये आप लोग देख तो जो आप लोग को डेट दिया गया था, ठीक है। जो आप लोग को अप्रैल टू जून 2021, मतलब आप लोग को इसी दिन को आप लोग को एग्ज़ाम नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया आप लोग को तो पता ही है, कोरोना की वजह से, ठीक है। और ये जो आरआरसी ग्रुप डी का जो ये है आप लोग को 2019 का है, ठीक है। तो अभी हम नीचे से करता है आप लोग दिखाते हैं 2021 का आप लोग को कब तक आप लोग को जो एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अगस्त का महीने के अंदर क्या अपडेट आया है, तो ये आप लोग देख सो जो आप लोग को आरआरसी ग्रुप डी एग्ज़ाम लाइकली टू अनाउंसमेंट, ठीक है। तो इस पर हम क्लिक किया तो ये आप लोग देख सो जो जो सी ग्रुप डी का जो डेट है, ठीक है, एग्ज़ाम का जो डेट है ये अनाउंसमेंट कर दिया गया है। तो और थोड़ा निश्चित करते आप लोग दिखाते हैं और कुछ इन्फॉर्मेशन आया है या नहीं, ठीक है। बट आपको यही आप लोग को दिया गया है जो आप लोग को अनाउंसमेंट कर दिया गया है। बट बहुत ही जल्दी आप लोग को डेट कंफर्म कर दिया जाएगा कितना तारीख का आप लोग को एग्ज़ाम होगा जो आरआरसी ग्रुप डी, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।